दोस्तों ये वीडियो बहुत ही भावुक है मेरे लिए, क्योंकि हमारे एक स्टूडेंट नारायण जी, जो कि एक किसान हैं जिन्होंने स्पेनिश सीखी ऑनलाइन, मुझसे मिलने के लिए 80 किलोमीटर दूर से 4 घंटे की यात्रा करके मिलने के लिए आए उदयपुर। ये वीडियो आपको आखिर तक देखनी होगी, पूरी जर्नी में आपको शेयर करूंगा नारायण जी की। Hola, hola. Hola, sir. ¿Cómo estás? Estoy muy, muy bien, sir. ¿Y usted? Yo también, muy bien. So, Narayan ji, abhi... en Spanish me baat karte hai, na? Ji, sir. So, yo soy Rizwan, profesor de español. Y yo vivo en Lucknow. Y ahora estoy viajando con una extranjera. Ella está en hotel. Pero ahora mi alumno está conmigo. ¿Cómo se llama? Narayan. Narayan ji. So, Narayan ji, ¿dónde vives? Yo vivo en una pequeña aldea. Ajá. Está cerca de Chittorgarh, una ciudad de Chittorgarh. Uh-huh. ¿Hace cuánto tiempo estás aprendiendo el español? Estoy aprendiendo español hace 3 años. ¿3 años? Sí, sir. Muy bien. Pero con trabajo. ¿Con trabajo? Okay. Sí, sir. ¿Pero cuál es su profesión actualmente? Sir, mi profesión es agricultor. ¿Agricultor? ¿Eres sí, agricultor? Sí. ¿Hasta qué grado estudiaste? 10. ¿10 grados? Sí, sir. No, ¿nunca fuiste a universidad? No, no, sir. Nunca. Okay, a veces creo yo se me acabó. Es que hambre de que. ¿Sigue? Yeah. Okay. Okay, so estudiaste solo en escuela. ¿Hablas inglés? Hace un poco. ¿Un poco? Sí, sí. Ahora mi pregunta, ¿hablas inglés bien o español? Yo pienso que español es bien para hablar. Para hablar. Sí, okay, sir. Qué bien. ¿Y cómo aprendiste el español? Sí, sir, yo aprendí español con ustedes canal de YouTube. Canal de YouTube. ¿Y cómo? ¿Puedes explicarme bien? Okay, no entiendo nada cómo, porque yo tengo ahí seguidores, pero ¿cómo a través de videos de YouTube y cómo? ¿Puedes explicar todo? Su viaje, ¿cómo aprendiste desde cero o hasta ahora que estás hablando con los nativos? Sí, ¿sabes cuándo empecé a aprender español? Ajá. Solo sabía que el español era, ajá, un idioma que se hablaban en España. Okay. Pero mis clases con ustedes, usted... Ajá. ¿Cuántos meses? Conmigo, él tomaba clases solo por 2 meses. 2 meses. Nada más. No sé si 1 año, 2 años, no. Solo 2 meses. Bueno. Sí, sir. Cuando empecé a aprender con usted, ajá, aprendiendo día a día, hoy llego a ese nivel. No puedo creerlo, porque vengo de una pequeña aldea donde nadie sabe español. Sí. ¿Ni inglés tampoco? No inglés y no español. Ajá. Solo hindi. Nuestro dialecto local, Mewari. ¿Mewari? Ah, okay. Sí, solo hablan en mi aldea nuestro dialecto local, Mewari. Local, Mewari. ये बात हिंदी में भी बहुत जरूरी है. दसवीं क्लास तक पढ़े हैं. दसवीं पास हुए थे? सर, हाँ, पास हो गए. उसके बाद पढ़ाई नहीं की. उसके बाद नहीं पढ़ाई की. दसवीं के बाद पढ़ाई छोड़ दी. और माशाल्लाह कसा दो ना, कसा दो. शादी भी हो गई. फिर उसके बाद इंग्लिश भी नहीं आती. नहीं, हैबला सुनी, लेकिन स्पेनिश आती है. तो स्पेनिश इन्होंने पहले तो यूट्यूब के माध्यम से सीखा, और फिर उसके बाद इन्होंने 2 महीने की मेरी क्लास ज्वाइन करी थी, वो भी काफ़ी टाइम पहले. और आज इनकी जो लेवल है वो स्पेनिश में नेटिव स्पीकर से बात कर लेते हैं. एक छोटे से गांव में है जहाँ पे कोई इंग्लिश नहीं बोलता. मारवाड़ी ही ज़्यादातर लोग, हाँ, हिंदी भी नहीं बोलते. हिंदी सर भी नहीं बोलते. मारवाड़ी हिंदी थोड़ी बहुत समझते हैं. बोलते नहीं सर. बोलते नहीं. ओके, बोलो. चल, मेवाड़ी बोलते हैं हमारे लोकल. मेवाड़ी, सॉरी, मारवाड़ी नहीं, मेवाड़ी. मारवाड़ी तो वहां का होगा, महाराष्ट्र. जोधपुर साइड वाले. वेरी गुड. सो कहते हैं कि इनके लिए एक बड़ी अच्छी शायरी मैं कह सकता हूं कि मंजिलें तो मिली जाएंगी, थोड़ा भटक कर ही सही. गुमराह तो वो होते हैं जो घर से निकले ही नहीं. तो ये नारायण जी हैं जिन्होंने स्पेनिश सीखी, अब बोल लेते हैं. मैं एक छोटी सी वो भी एक किस्सा बता देता हूं इनका. ये स्पेनिश बोलना सीख गए तो ये चित्तौड़गढ़ के पास रहते हैं. एल बी बे सरकार चित्तौड़गढ़. सी उना अल्डेया. उना अल्डेया पे केनिया. कोमो से जामा सोल देया. सरोपा. सरोपा. एस आर ओ पी. एस आर ओ पी. सरोपा. तो चित्तौड़गढ़ के पास एक ऑफिशियल गाइड है. क्या नाम है उनका? कोमो से जामा. मेरे आइडल हैं दुर्गेश जी. दुर्गेश जी एक ऑफिशियल गाइड हैं फ्रेंच में. हां, फ्रेंच में. तो वो फ्रेंच के, ये जैसा कि इन्होंने आपने बताया कि वो फ्रेंच के प्रेसिडेंट को घुमा चुके. बिल्कुल सर. वो जब आए थे यहां पे तो उन्होंने उनको गाइड किया था. तो एक दिन वो उनके ये उनके पास गए और उनको इन्होंने उनको बोला कि मैं स्पेनिश बोल लेता हूँ. तो उनका क्या रिएक्शन था? तो सर, उनका रिएक्शन ऐसा था कि तू सच बोल रहा है? मैंने कहा सर. तो उन्होंने अपने एक दोस्त से बात करवाई मेरी. हाँ. कि इनसे बात करो स्पेनिश में,
तो उनके एक दोस्त ने मुझसे बात की स्पेनिश में, अपना मेरा इंट्रोडक्शन पूछा या कुछ पूछा, तो मैंने सब सही सही बता दिया। तो फिर उनको लगा कि ये बंदा हकीकत में मेहनत कर रहा है, तो फिर उन्होंने भी मेरी बहुत हेल्प की सर। तो क्या हुआ वो जरा बताएं, क्या हुआ फिर उसके बाद सर? ये सुनिएगा जरा गौर से। उसके बाद सर वो मुझे टूर पे ले गए। कहाँ ले गए? साउथ इंडिया, तमिलनाडु ले गए। कितने दिन का टूर था? लगभग 20-25 दिन का। और कितने लोगों के साथ? वो 6 लोग थे, स्विट्जरलैंड के थे। स्विट्जरलैंड के? आपने जैसा कि मुझे बताया था कि वो लोग ऐसे थे जिनके खुद के हवाई जहाज। हाँ सर, वो बहुत रईस लोग थे। बहुत रईस लोग थे। पैसा उनके लिए कुछ नहीं सर इतना। ओके, तो मतलब आप जीवन में पहली बार इसी ट्रेन में बैठे? ट्रेन तो थी नहीं सर, वो थी हवाई जहाज में बैठे। हवाई जहाज में पहली बार ट्रेन में बैठ चुका सर। पहली बार इतने बड़े बड़े होटल्स में रुके? बिल्कुल सर, जीवन में पहली बार। जीवन में पहली बार रुका सर मैं। हाँ, तो मतलब बड़े बड़े अच्छे अच्छे बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स में, एकदम बीच के बगल वाले में। जी सर। और होटल भी खूब आलीशान थे, स्विमिंग पूल सब था। बिल्कुल सर, और बड़े बड़े रिजॉर्ट सर। रिजॉर्ट्स में? बहुत बड़े बड़े रिजॉर्ट वहाँ सर, क्या बताऊँ मैं। समंदर भी आपने पहली बार देखा? समंदर तो देखा था, लेकिन वो बम्बई का देखा या गुजरात का देखा, लेकिन पोंडिचेरी या केरल का समुद्र, ऐसा समुद्र भी ऐसा होता है, मैंने ऐसा नहीं देखा जब वहाँ जाकर देखा। इतना क्लीन पानी, इतने क्लीन बीचेस। तो आपको स्पेनिश की बदौलत जी सर ये अपॉर्चुनिटी मिली कि आप साउथ इंडिया, वो भी इतने ऐसे ऐसे टूरिस्ट लोगों के साथ आप घूमे जो कि स्विट्जरलैंड से थे। बहुत बड़ी बात है, इससे बड़ा अवार्ड कुछ हो नहीं सकता। लोग सपने देखते हैं, जैसे मैं था तो मैं भी सपना देखूँ कि एक दिन हवाई जहाज बैठेंगे, तो वो मैं फीलिंग समझ सकता हूँ। क्या रिएक्शन था जब आपका अपने हवाई जहाज पहली बार? सर मतलब एक सपना था वो बचपन से, लेकिन मुझे नहीं पता कब। हाँ वो तो था कि पूरा हो जाएगा, लेकिन कब होगा पूरा नहीं, मतलब कब होगा ये पता नहीं था। लेकिन लैंग्वेज की वजह से, स्पेनिश की वजह से वो सपना भी मेरा पूरा हुआ सर। और मैं सर ये भी बताना चाहता हूँ कि मैं केवल ईस्ट इंडिया को छोड़ के पूरा इंडिया फ्री में घूम चुका हूँ सर, स्पेनिश की वजह से। स्पेनिश की वजह से लगभग मेरा खर्चा ना का बराबर हुआ। ना करो था। और आपका प्रोफेशन मेन बस खेती, आप उसी से? हाँ सर खेती करता हूँ मेन तो, लेकिन मैं सर। और आपने अपने मन से, अपनी इच्छा से स्पेनिश सीखी? जी सर। के बी एन बोनो, अभी भी इनको लग रहा है कि कोई मेरे सब्सक्राइबर लोग, क्योंकि लोग लाइक वाइक तो करते नहीं है, तो लाइक करना पड़ेगा भाई इनको यार। जी आप लाइक कीजिएगा, मैं सर को 3 साल से फॉलो कर रहा हूँ सर को। मैं सपना था कि सर से मिलूं, और आज वो दिन तो आया। आज हमारी मुलाकात हो गई नारायण जी से। मैं 70 किलोमीटर दूर से चल कर सर से मिलने आया हूँ। उदयपुर उदयपुर में हूँ, और उदयपुर से 70 किलोमीटर से नारायण जी से मिलने गया इन दोनों को। पहले हम लोग पहले खाना पीना खाएंगे, फिर हम लोग वीडियो रिकॉर्ड करेंगे। तो वो ना बामा सावलार इन स्पेनियल। ओके चलिए, अभी स्पेनिश बात करते हैं, क्योंकि इनको लग रहा होगा कि हम लोग कोई स्क्रिप्टेड है या फिर आपको आता नहीं है। ऐसा नहीं, आप अभी सुनिएगा। Entonces, नारायण जी, dime sobre más sobre su pueblo, sobre su lugar. Mi pueblo sir, es muy pequeño. Todos los personas hacen agricultor. Sí. ¿Y tiene búfalos? Sí, tengo sir, búfalos. Tengo, casi 5 búfalos, un vaca y un vaca. Vaca, 5 búfalos y una vaca. Sí, okay. Una vaca. Bueno, ¿y en su familia cuántos miembros? Sí, sir, mi familia, mi madre, mi padre, mi esposa y mi hijo. Ajá, hijo, qué bien. Estamos 5 personas en mi familia. Ya, qué bien, qué bien. una cosa quiero decir, dejo español, me llama a bolas, lo creo que galtío se llama, es que sabe que mire galtío, que yo voy a llegar a que ahí insan sigue. Ah, sir, galtío, claro, sir. Acha, ¿apne, apne listening sudharne que le kya kiya? सर मैंने अपनी लिस्टिंग सुधारने के लिए, मैं तो सर मैं अपनी बात बताऊं तो मैंने सर नेटिव लोगों से बात की। खूब बात की, खूब बात, घंटों बात की सर उनसे। हाँ। वो भी बहुत अच्छे लोग हैं सर, कि उन्होंने मेरे लिए या टाइम निकला, घंटों टाइम निकला सर। क्या बात है। और आज भी वो सर, वो जो मेरे दोस्त थे वो मेरे परिवार की तरह हैं, मुझे अपना परिवार का हिस्सा मानते हैं, और मैं भी उनको अपना परिवार का हिस्सा मानता हूँ। तो बेसिकली क्या होता है, बहुत लोग सोचते हैं हमारे पास किताब नहीं है, कोचिंग नहीं है। आपने स्पेनिश सीखने के लिए अब तक कितनी किताबें खरीदी? सर खरीदी तो मैंने उसको एक बार खरीदी, लेकिन उसको देखा नहीं मैंने सर। वो अभी तक वो जंग कर रही, मतलब क्या बोलते हैं उसको, पड़ी हुई की ना, लेकिन उसको आपने देखा नहीं सर। ऐसे ही सीख लिया आपने? हाँ सर। तो जो सबसे डिफिकल्ट पार्ट था स्पेनिश का सबके लोगों के जहन में, कि हम एक दिन नेटिव स्पीकर से बात करें, और आप बिल्कुल कॉन्फिडेंटली आप बात कर रहे हैं सर, घंटों घंटों बात, घंटों सर। तो जिन लोगों को ये लगता है कि स्पेनिश हिंदी माध्यम से नहीं सीखी जा सकती, तो एक और सबूत आपके सामने है। हाँ बस आप में सर कॉम्पिटेंस होना चाहिए, बस आप थोड़ा पेशेंस रखो, जरूर मतलब आप सीख सकते हो। ऐसा नहीं कि मुझे तो 2 दिन में सब कुछ करना है, तो वो पॉसिबल नहीं है सर। इसके लिए आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है, लैंग्वेज है और इसका कोई अंत नहीं है सर। अंत नहीं, बिल्कुल। तो नारायण जी को आप लोग, मैं तो बहुत इनकी एक शिकायत भी कैमरे में मैं कहना चाहूँगा, मैंने नारायण जी को कहा कि कम से कम अपना 12वीं तक की पढ़ाई तो जरूर कंप्लीट करें, और आज ऑन कैमरा हो रहा है। नारायण जी को आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर करिए, इनको उनका इंस्टाग्राम मेरे दूँ, इनको फॉलो करो और इनको खूब सपोर्ट करो, ठीक है, कि ये 12वीं पास करें। दूसरा चित्तौड़गढ़ के पास रहता है, टूरिज्म का एटलीस्ट फैसिलिटेटर का लाइसेंस ले लें, और लाइसेंस लेने के बाद अपना काम करें।
जी तो मेरी दुआएं आपके साथ में, आप डेली एग्जाम भी पास करें जी सर, 12वीं का एग्जाम भी दें जी सर, और हम सब एक दूसरे के परिवार के जैसे हैं जी सर, हम सब एक दूसरे को मोटिवेट करते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, तो अगर हम लोग बिल्कुल ऐसा करेंगे तो एक किसान एकदम प्योर किसान कहती है, हाथ देख लो मेरे, मैं वाकई मैंने एक बार तो हुआ था कि बामरा है हमारे एक दोस्त हैं, हां सर उन्होंने बात, तो वो फोन पे बात करे थे, उसने किसान में कुछ कटाई कर रहे थे और ये एकदम लाइव आए, हेलो सर ओला को मिस्ता, तो वाकई एक मेरा भी एक सपना है, जैसे इनका सपना था मुझसे मिलने का, तो मेरा भी एक सपना था कि एक बार इनके गांव जाने जाके और इनके घर रह के एक ब्लॉग बनाने का, तो सब आपकी दुआएं रहेंगी तो पूरा होगा, बाकी जो राजस्थान वाले उदयपुर के आसपास वाले, चित्तौड़गढ़ के आसपास वाले नारायण जी से जरूर मिलें, आप चाहें तो उनकी क्लासेस ले लीजिए, अब तो इन्होंने पढ़ाना भी शुरू कर दिया, मेरे तीन स्टूडेंट हैं अभी जिनको मैं सिखाना, मैंने स्टार्ट किया स्पेनिश, क्या फ्री में सिखा रहा हूँ सर मैं, नहीं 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 बिल्कुल ना, देखिए मेहनत आप करते तो बिल्कुल आप, मैं चाहूँगा कि आप बिल्कुल पैसे लें, क्योंकि कोई भी चीज हो, नहीं सर मैं पहले 5 स्टूडेंट तक पैसे नहीं लूंगा, अच्छा पहले 5, 2 अभी बाकी हैं, ठीक है बाद में सर पैसे लूंगा, लेकिन वो भी बिल्कुल रीजनेबल है सर, नहीं नहीं बिल्कुल आप लीजिए, क्योंकि मेहनत कर रहे हैं तो ऐसा कोई है नहीं कि आपने कला डेवलप करी है, सर अब वो तो तौहीन हो जाएगी कला की, है ना जी सर, कि मान लो कि अगर कोई सिंगर है तो वो फ्री में गाना गाए तो रोजी रोटी, मतलब घोड़ा घास से धोती कर लेगा तो खाएगा क्या, तो ये बहुत बेसिक सी बात है, तो बहुत बहुत शुक्रिया नारायण जी धन्यवाद बात करने के लिए और इतनी दूर से मिलने आने के लिए, मैं भी बहुत खुश हूँ जो आप सोच रहे हैं कि मैं, जब भी होता है शायद ही कभी होता है कि कोई ऐसी क्लास होती है कि मैं आपको एग्जांपल नहीं देता था, तो मेरे पास वीडियो है तो मैं डायरेक्टली वीडियो भी शेयर कर पाऊँ, देख लो यार, है ना तो दोस्तों नारायण जी को स्पेशली इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए, एटलीस्ट इनकी ये वीडियो है तो इनको ये वीडियो को लाइक करिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और उन तमाम लोगों को शेयर करिएगा, एक हमारे लिए सक्सेस स्टोरी है, तो नारायण जी इस सक्सेस स्टोरी में मैं चाहता हूँ कि आप बहुत जल्द डेली एग्जाम दें जी सर और उसको भी पास करें, बिल्कुल सर ठीक है, बाकी हम हैं हमेशा आपके लिए और आप बस इसी तरह से तरक्की करते रहें, हमारी मुलाकात तो इसी तरह से मिलते रहेंगे हम लोग, और नारायण जी को फुल सपोर्ट करना है, नारायण जी का करियर आसमान छुएगा एक दिन, ये हम लोगों से बहुत ऊपर तरक्की करेंगे, हो सकता है इनका प्राइवेट जेट हो, हम लोग कहें नारायण जी ले चलो जी सर, शायद आप बात सच हो जाए, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये बात सिर्फ कहने का नहीं, काम करना पड़ेगा, मेहनत तो करनी पड़ेगी सर, ऐसे तो कुछ मिलता नहीं सर, तो दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया, अडियोस बाय बाय, पूजाते मुझो।